बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मैं हूं शफ़क़त सुल्तान और आप देख रहे हो मेरा चैनल शफ़क़त आवान। तो दोस्तों, आज फिर मैं हाज़िर हुआ हूँ एक नई रेमेडी के साथ। यकीनन इसके इस्तेमाल से आप लोगों को बहुत ही फ़ायदा होगा। तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो को आप देखने के लिए घंटी के बटन को प्रेस कर दें और कमेंट्स में आप लोग अपनी मर्ज़ी की वीडियो का भी लिख सकते हैं ताकि अगली वीडियो आपकी पसंद की हो। तो दोस्तों, ये मेरे चैनल को ऊपर जो आ रहा है इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो हाँ दोस्तों, जो आज मैं इस रेमेडी की बात करने जा रहा हूँ वो है तो छोटी सी, लेकिन उसका असर बहुत बड़ा है। तो दोस्तों, आज की रेमेडी है पुरानी से पुरानी खांसी। पुरानी से पुरानी खांसी को आप किस तरह ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों, खांसी वैसे तो दवाई से ख़त्म होती है, लेकिन जब ये अरूज बढ़ जाती है, बिगड़ जाती है, तो ये आम दवाइयों से, डॉक्टर की दवाइयों से ख़त्म नहीं होती। आप बोतल पे बोतल दवाइयों की ख़त्म कर लें, लेकिन वो ख़त्म होने का नाम नहीं लेती है। तो दोस्तों, इसलिए मैंने ये टोटका देसी है, मैंने बोला कि चलो आप दोस्तों की खिदमत में शेयर करूं। ये मैंने खुद आजमाया हुआ है। मेरे को भी ऐसी खांसी लग गई थी जो कि ना ख़त्म होने का नाम ले रही थी। तो दोस्तों, बहुत सी दवाएं मैंने इस्तेमाल की, लेकिन उनका कोई असर नहीं हुआ। तो मेरे भी किसी दोस्त ने मुझे ये करने का मशवरा दिया, तो इंशाअल्लाह उसके इस्तेमाल से मेरी खांसी चंद ही दिनों में बिल्कुल ख़त्म हो गई। तो दोस्तों, इस देखने के लिए आप मेरी वीडियो को एंड तक देखें और इसको आप आजमाएं, ये आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। तो चलो दोस्तों, टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं आज की रेमेडी की तरफ। तो उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो व्यूअर्स, चलते हैं आज की रेमेडी की तरफ। तो उसके लिए हमें जो चीज़ें दरकार हैं, पहले ये हम लेंगे अदरक जिंजर। ये हमको पहले ही हमने इसका पेस्ट निकाल लिया, तकरीबन 1 चम्मच के बराबर है। ये हमने इसका पहले ही निकाल लिया है, पेस्ट बना लिया है। आप इसको पेस्ट बना लें और उसका जूस निकाल लें और उसका एक टेबल स्पून हो जाए तो उसको निकाल लें, एक प्याली में डाल दें। उसके बाद इसमें आप शामिल करेंगे आधी चम्मच काली मिर्च। इसमें आप आधी चम्मच काली मिर्च शामिल करेंगे। ये हमने इसको में आधी चम्मच काली मिर्च शामिल की है। और इसके बाद आप इसमें शामिल करेंगे हनी यानी शहद, और इसमें हम अब ऐड कर रहे हैं शहद। खालिस मिल जाए तो बहुत अच्छा है, लेकिन वैसे भी आप बाज़ारी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर खालिस आपको शहद की मक्खी का मिल जाए तो वो तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। उसको आप वैसे भी इस्तेमाल करो तो उसका बहुत फ़ायदा है। तो इन चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। इन चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसको रात को सोने से पहले इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह ताला हर किस्म की खांसी, चाहे खुश्क हो या बलगम वाली हो, जिस किस्म की खांसी हो, वो खुदा के हुक्म से ख़त्म हो जाएगी। तो आप लोग इस नुस्खे को इस्तेमाल करें और आप दुआ खाने के बजाय ये ही इस्तेमाल करेंगे। और आपको हर रोज़ रात को यही रात को भी ले सकते हैं और अपने बच्चों को भी ये दे सकते हैं
मकदार क्वांटिटी थोड़ी सी कम रख के आधी चम्मच, बड़ों के लिए 1 चम्मच ले सकते हैं और बच्चों के लिए आप आधी चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही आसान सा नुस्खा है, इसको आप बहुत आसानी से बना सकते हैं, लेकिन इसका बहुत ही बड़ा फ़ायदा है। इसको आप ज़रूर आजमाएं, आपकी खांसी मिनटों में गायब हो जाएगी। तो दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और कमेंट्स में अपनी मोहब्बत का इज़हार करें ताकि मैं आप लोगों के लिए नई से नई वीडियो बना के ले आऊँ। तो अपनी दुआओं में मुझे याद रखना और इंशाअल्लाह एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होऊंगा। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आपका दोस्त शफ़क़त सुल्तान। खुदा हाफ़िज़।